आशा है, आशा है, आशा है। कुछ पाने की हो आस आस कोई अरमा हो जो खास खास आशाए आशा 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 हर कोशिश में हो बार बार करे दरियाओं को बार बार आशाएं तूफानों को चिर के मंजिलों को छीन ले आशाएं jannat se स्टूडेंट आज जिला परिषद माध्यमिक विद्यालय अड़गांव बुजुर्ग में ग्रंथालय प्रदर्शनी व पुस्तक मेलाओं का आयोजन किया गया था इस मौके पर हमारे साथ आप सब देख सकते हैं बहुत सारे मेहमान मौजूद हैं। हम ये जानना चाहेंगे बी सर से कि आज के इस प्रोग्राम का उद्देश्य क्या था सर मकसद क्या था महावाचन हा जो कार्यक्रम महाराष्ट्र शासना ने संपूर्ण शालामें राबने जे शासनाचं परिपत्रक होतं त्याप्रमाणे आपण हा कार्यक्रम या ठिकाणी पार पाडलेला आहे शासनाच्या उद्देश होते सर्व माध्यम सर्व व्यवस्थापनाच्या त्या विद्यार्थी आहेत त्यांनी वाचन करावं पूरक वाचन करावं म्हणजे अभ्यासक्रमाच्या पुस्तकांच्या व्यतिरिक्त इतर विषयांची पूरक वाचन त्यांनी करावं आणि त्याच्यामधून त्यांनी फक्त वाचनच न करता त्याच्यावर थोडं मनन चिंतन करून आपलं मनोगत व्यक्त करावं एक काही ओळी त्यांनी आपल्या कागदावर उतरवल्या पाहिजेत की जेणेकरून त्यांना आवांतर वाचनाची गोळी लागेल त्याचप्रमाणे त्यांना लिखाणाची गोळी लागेल आणि एक त्यांचं समृद्धीमध्ये भर पडेल या एका व्यापक उद्देशाने हा एक चळवळ स्वरूपामध्येही कार्यक्रम राबवण्यात आला आहे आणि जिल्हा परिषद अकोला तसंच पंचायत समिती शिक्षण विभाग तिल्लारा यांच्या वतीनं जिल्हा परिषद हायस्कूल अडगाव या ठिकाणी हा कार्यक्रमाचं आयोजन केलं होतं आणि या कार्यक्रमासाठी गावकरी मंडळी तसेच साहित्य आ... क्षेत्रातले कुलट सर आहेत राऊत सर आहेत या सर्व मंडळींनी पत्रकार सर आहेत या सर्वांनी या ठिकाणी उपस्थिती लावली आणि म भरघोस प्रमाणे या ठिकाणी उपस्थिती लावून शासनाच्या या कार्यक्रमाला उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिला मी सर्वांचा आभारी आहे सर्वांचे पुनः एकदा आभार मानतो सर्व विद्यार्थी शिक्षक या शाळेचे प्राचार्य कुलट साहेब राऊत सर सर्वांचे या ठिकाणी पुनचे एकदा मी आभार मानतो धन्य हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा जो आप यहाँ पर प्रदर्शनी में आए तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इसके तालिक से आज का जो प्रदर्शन है जी सर महावाचन मेलावा जी और उस महावाचन मेलावा में ग्रंथ प्रदर्शनी जी तो आज का जो भी कार्यक्रम है तो सब बच्चों में उल्लास था उन्होंने पढ़ाई के बारे में और पढ़ने के बारे में और पढ़ने के बाद अपना क्या डेवलपमेंट अपन कर सकते इसके बारे में उनको ज्ञान मिला यहाँ पे और अच्छा प्रदर्शन यहाँ पे जैसा महात्मा फुले वाचनालय शिवाजी नगर है श्री सार्वजनिक वाचनालय अड़गाव बुजुर्ग है जिला परिषद उर्दू स्कूल का वाचनालय है जिला परिषद कनिष्ठ महाविद्यालय का वाचनालय है सारे जो ग्रंथ है वो ग्रंथों में से क्या मिलता किताबों में से क्या मिलता इसकी जानकारी इसकी माहिती आज विद्यार्थियों को मिली और उनके सामने अच्छा प्रदर्शन आज का रहा जी मैं हमारे आदर्श केंद्र प्रमुख कोले सर से रिक्वेस्ट करूंगा सर हम ये आपसे जानना चाहेंगे कि ये प्रोग्राम का तैयारी कैसी हुई और ये प्रोग्राम किस तरह से हुआ और आपका मैसेज क्या रहेगा विद्यार्थियों के सब स्टूडेंट्स के लिए ये हमारे सन्मान्य मार्गदर्शक दिनेश जी दुतोंडे सर इन्होंने ये प्रोग्राम का जो महावाचन मिला था महावाचन उत्सव हमने एक माह से चालू किए थे वो अच्छी तरीके से हुआ और उसका एक प्रदर्शन तालुका स्तरीय प्रदर्शन उन्होंने यहाँ रखने को बोला हमारे केंद्र में तो वो हमने आयोजित किया और ये गांव के जो वाचनालय है महात्मा फुले सार्वजनिक वाचनालय तथा तो श्री सार्वजनिक वाचनालय ये दो वाचनालयों के लोगों ने भी ग्रंथ पाल और इन्होंने अच्छी तरीके से इसमें शरीक हुए और बच्चों ने भी अच्छे अच्छे किताबें पढ़ी और किताबों में पढ़कर अच्छे मनोगत यानी रूपाली वो विनोद वानखड़े की लड़की ने रूपाली विनोद वानखड़े ने अच्छा मनोगत व्यक्त किया उसी तरीके से जिला परिषद मराठी की लड़कियों ने खुद वो ग्रंथ पढ़कर उन उसमें से जो अच्छी अच्छी चीज़ें है यानी जो संस्कार है वो यहाँ लिख के दिए और वो प्रदर्शित किए इस तरह से एक ये महावाचन उत्सव अच्छा तरीके से मनाया गया और उसमें से बच्चों ने बहुत अच्छी तालीम लेकर ये उत्सव को कामयाब बनाए तो ये थे बीओ सर और हमारे केंद्र प्रमुख सर आज यहाँ पर जो ग्रंथालय का कार्यक्रम और जो गंतव्य प्रदर्शन ने आयोजन किया इसमें बच्चों को बहुत फ़ायदा हुआ और आगे भी तेलारा पंचायत समिति और शिक्षण विभाग की जानीब से इस तरह से प्रोग्राम होते रहेंगे बी ओ सर के नेतृत्व में उनके आदेश के मुताबिक ये प्रोग्राम हो रहे हैं तो हम सभी टीचर से भी अपील करेंगे कि अपनी अपनी स्कूलों के लेवल में भी इस तरह के प्रोग्राम आयोजित करें और बच्चों को पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करें बहुत बहुत शुक्रिया